जरका चौधरी के वालिद की आमद में चंद घंटे रह गए थे मोहम्मद सलीम असलम पी के आठ तीन सिफर तीन से ईद पर अपनी बेटी के पास आ रहे थे लेकिन किस्मत में कुछ और लिखा था मेड़े, मेड़े, मेड़े फ्लाइट लैंडिंग से चंद सेकंड ही कराची की मॉडल कॉलोनी की गली में क्रैश हो गई। मेरे फादर तो चले गए उस हादसे की वजह से मेरी मदर भी चली गई उस हादसे ने सिर्फ एक इंसान पे इम्पेक्ट नहीं डाला मेरे घर से तो दो लोग गए हैं अलमास बानो ने अपनी बेटी के लिए बहुत से ख्वाब देख रखे थे जो इस हादसे में चकनाचूर हो गए उसके बाद जब वो मिल गई बॉडी उसकी थोड़ी बहुत शनाख्त मौजूद थी और जब मैंने बॉडी देखी जमीन और आसमान गायब और आप अंदाजा नहीं लगा सकती क्या मेरी बेटी थी और मुझे क्या पकड़ा है इन लोगों ने हाथ पीआईए ने इस हादसे में हलाक होने वाले हर शख्स के अहल खाना को एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया था इदारे के मुताबिक तीस मुसाफरों के वर्षा ये रकम ले चुके हैं मगर जरका चौधरी और अलमास बानो समेत कई खानदानों ने ये रकम लेने से इनकार कर दिया है अभी तो हमें रिपोर्ट का इंतजार करना है तो ये हम नहीं कर सकते एयर ब्लू के लोगों ने अप्रोच किया हमें फोकर जो इंसिडेंट था उसके लोगों ने अप्रोच किया हमें भोजा एयर के कुछ लोगों ने अप्रोच किया और उन्होंने कहा कि जो गलती हमसे हुई है आर डी ए साइन करके आप प्लीज़ वो ग़लती ना कीजिएगा आर डी एनि रिलीज डिस्चार्ज एग्रीमेंट ये एक तहरीरी वादा है कि मुआवजा लेने वाला हादसे से मुतलिक मुस्कबिल में होने वाले किसी मुकदमे में हिस्सा नहीं लेगा पीआईए के तर्जुमान अब्दुल्ला हफीज आरडीए को इंश्योरेंस कंपनी की शर्त करार देते हैं पाकिस्तान में कैरेज बाय एयर एक्ट जो कि यहाँ पे इम्प्लीमेंट होता है उसके अंदर ये लिमिट टू लाइबिलिटी जो है वो असाइन की गई है फाइव मिलियन पर पैसेंजर हमने उसको बढ़वा के एक करोड़ फीकस कर दिया ये फुल एंड फाइनल जो है वो पेमेंट है इन टर्म्स ऑफ अ कॉम्प्रोमाइज़

इस मामले में आर डी ए जिसे पी आई ए और मिलकर बनाया है सिविल एवियशन एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स पी आई ए और जहाज और इंजन बनाने वाली कंपनियों समेत दीगर हुकूमती इदारों को मुतासरी की जानब से में किसी कानूनी कार्रवाई से तहफ़ देता है फरुख स्मान मुतासर खानदानों के वकील हैं बुरसा कह रहे हैं कि जनाब जब कानून में लिखा हुआ है कि बगैर किसी डॉक्यूमेंट के और इससे पहले पिशावर हाईकोर्ट का फैसला भी आ चुका है उन्होंने कहा कि आप ये पैसे देते हुए कोई एग्रीमेंट साइन नहीं करवा सकते तो उसके बावजूद पी आई ए रिल है वो पैसे नहीं दे रहे मुतासरा खानदानों का कहना है की उनके लिए इंश्योरेंस की रकम लेने ऐसी ज्यादा जरूरी असल जिम्मेदारान को जवाबदेह बनाना है तो अगर ये सदकाई जारिया है कि मैं किसी और के लिए भला कर सकूं तो मुझे इस चीज़ के लिए खड़ा होना चाहिए हादसे की इब्तदाई तहकीकती रिपोर्ट में किसी फ़र्द या इदारे को जिम्मेदार करार देने से गुरेज किया गया था मगर जून दो हज़ार बीस में वजी हवाबाज़ी गुलाम सरवर ने कौमी असम्बली में रिपोर्ट की जो तफसी पेश कि उनके मुताबिक हादसे की वजह इंसानी गलती नजर आती थी बताया गया कि पायलट को पायलट और एयर ट्रैफिक कंट्रोल के एहलकारों ने परवाज़ की बहफाजत लैंडिंग के लिए ज़रूरी इकदाम नहीं उठाए ठीक कब कब होगा कौन करेगा इसको ठीक ताहम पी आई ए का मौकफ़ है कि वो लवाकीन को कानून के मुताबिक तयशुदा रकम से दोगी अदा करके अपनी जिम्मेदारी से बढ़कर किरदार अदा कर रहा है